कबूतर और मोर की अनोखी कहानी, घमंड, दोस्ती और सच्ची खूबसूरती की सीख। एक हरे भरे जंगल के पास एक बहुत बड़ा और सुंदर राजमहल जैसा बाग था। उस बाग में रंग बिरंगे फूल, ऊंचे ऊंचे पेड़, बहती हुई छोटी सी नदी और हर तरफ पक्षियों की चहचहाहट सुनाई देती थी। उसी बाग में रहता था एक मोर। उसके पंख इतने सुंदर थे कि जब वह नाचता तो ऐसा लगता जैसे इंद्रधनुष जमीन पर उतर आया हो। जंगल के सारे जानवर और पक्षी उसकी सुंदरता के दीवाने थे। मोर को अपनी सुंदरता पर बहुत घमंड था। वहीं उसी बाग के एक पुराने पेड़ पर रहता था एक साधारण सा कबूतर। उसके पंख सफेद धूसर थे, न ज्यादा चमक, न कोई खास रंग, लेकिन उसका दिल बहुत नेक और दयालु था। घमंड से भरी शुरुआत। एक दिन मोर अपने पंख फैलाकर नाच रहा था। सारे पक्षी उसकी तारीफ कर रहे थे। मोर बोला, देखा, भगवान ने मुझे कितना सुंदर बनाया। तुम सब तो मेरे सामने कुछ भी नहीं हो। कबूतर चुपचाप पास बैठा सब देख रहा था। मोर ने कबूतर की तरफ देखकर हंसते हुए कहा, अरे कबूतर, तुम तो बिल्कुल साधारण हो, न रंग न ढंग, तुम्हें देखकर कौन खुश होगा। कबूतर मुस्कुराया और बोला, सुंदरता सिर्फ बाहर से नहीं होती मोर भाई, अंदर से भी होनी चाहिए। मोर जोर जोर से हंस पड़ा। बदलता मौसम, बदलती कहानी। कुछ दिनों बाद जंगल में भयानक बारिश होने लगी। काली घटाएं छा गईं, तेज हवाएं चलने लगी। मोर अपने भारी और लंबे पंखों के कारण उड़ नहीं पा रहा था। बारिश में उसके पंख भीग गए और वह एक झाड़ी में फंस गया। वह डर गया। उधर कबूतर हल्का और तेज था। वह आसानी से उड़कर सुरक्षित जगहों पर पहुंच रहा था। मोर ने डरते हुए आवाज लगाई, कबूतर मदद करो, मैं यहां फंस गया हूं। दयालु दिल की पहचान कबूतर बिना सोचे समझे नीचे आया। उसने अपनी चोंच से पत्ते हटाए, मोर को रास्ता दिखाया। हालांकि मोर पहले उसका मजाक उड़ाता था, फिर भी कबूतर ने उसे अकेला नहीं छोड़ा। काफी कोशिशों के बाद मोर बाहर निकल पाया। मोर शर्मिंदा होकर बोला, कबूतर भाई, मुझे माफ कर दो। आज समझ आया कि असली ताकत और सुंदरता क्या होती है। नया सबक, नई दोस्ती। बारिश थमी, सूरज निकला। मोर ने पहली बार दिल से कबूतर की तारीफ की। उसने कहा, मेरे पंख सुंदर हैं, लेकिन तुम्हारा दिल उनसे भी ज्यादा सुंदर। उस दिन के बाद मोर का घमंड टूट गया। अब वह सब पक्षियों से प्यार से बात करता। मोर और कबूतर सबसे अच्छे दोस्त बन गए।